नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल शाबरा टेक्नो में। दोस्तों मैं आज करूँगा वायरलेस माउस की अनबॉक्सिंग। दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेरे पास वायरलेस माउस है जिसकी मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ और ये इंटेक्स कंपनी का है और मैंने इसे ऑफलाइन शोरूम से ख़रीदा है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे ये किस प्राइस का पड़ा है और आप भी ये मार्केट से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेरे 300 रुपीज़ का पड़ा है और साथ में 1 साल की वारंटी भी आई है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की। तो देखिए इसकी पैकिंग तो काफ़ी अच्छी आती है, काफ़ी अच्छी भी दिख रही है पैकिंग। और देख सकते हैं इसमें इंटरफेस दे रखा है 2 USB और वायरलेस टेक्नोलॉजी दे रखी है 2.4 GHz। और इसमें रिसीवर के लिए मतलब कि इसको किस तरीके से दिया जाएगा USB इसमें एक सिस्टम है। और आप देख सकते हैं इसका रेटेड वर्किंग करंट है 5 मिली एम्पियर और ये विंडोज 7, 6, 7, 8, 10 में काम करते हैं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। देखिए दोस्तों खोलने में तो काफ़ी ताकत का इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि इसकी पैकिंग भी काफ़ी मजबूताई से की गई है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये एक इसमें माउस है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और यहाँ पर इसमें 2 बैटरीज डलती है और इसके साथ में एक USB भी है जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं। ये या तो मोबाइल में लग सकती है OTG सपोर्टेड के साथ या फिर कंप्यूटर में भी लग सकती है। मैं आपको इसके बारे में कंप्यूटर में भी बताऊंगा कि आप कंप्यूटर में किस तरह से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। माउस के लिए बता दूं कि इसके लिए ना ही कोई अलग से ऐप डालने की ज़रूरत पड़ती है। ये अगर इसको इंस्टॉल किया जाता है कंप्यूटर के अंदर, अगर इसको कंप्यूटर के अंदर लगाया जाता है तो ये अपने आप ही लग जाता है और अपने आप ही इंस्टॉल हो जाता है। और चलिए अब माउस की ये एक ढक्कन है उसको खोल करके इसमें 2 बैटरी लगा लेते हैं। इसमें बता दूं कि 2 बैटरी पेंसिल सेल टाइप लगेगी। और आप बैटरी लगाएं तो प्लीज़ इसमें प्लस माइनस का ध्यान रखें, क्योंकि ये बहुत ही हल्की चीज़ आती है। कहने का मतलब चाइनीज़ सामान है और आपने तो वैसे भी सुना होगा कि चाइनीज़ सामान बहुत कम चलते हैं। और ये है ऑफ ऑन का बटन। तो देखिए मैंने इसको ऑन कर दिया है और यहाँ पर एक रेड कलर की लाइट जल चुकी है। और हम इस ढक्कन को सावधानी से बंद कर देते हैं, क्योंकि ये ढक्कन भी बहुत ही हल्का लग रहा है। और बैटरी को सावधानी से लगाएं और इस तरीके से ये पैक हो चुकी है। अब दोस्तों आप देख रहे होंगे कि इसकी लाइट बंद हो गई है। जब तक ये इसमें ऑटोमेटिक सिस्टम आता है कि जब तक USB इसमें अपन मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में कनेक्ट नहीं करते, जब तक इसकी लाइट वो ऑन करने के बाद में 5 सेकंड के लिए चालू रहती है और उसके बाद में बंद हो जाती है। अब देखिए दोस्तों ये मेरे पास पहले से एक माउस था, बट ये मैं मोबाइल में लगाता था तो तार काफ़ी झंझट आती थी। जब भी मैं वीडियो शूट करता तो काफ़ी दूर तक जाना पड़ता था। तो ये इसमें माउस में तार की प्रॉब्लम की वजह से मेरे को काफ़ी प्रॉब्लम आती थी। और अब मेरे पास वायरलेस माउस है तो मैं इसमें कितनी ही दूरी तक वीडियो शूट कर सकता हूँ, फ़ोटो भी खींच सकता हूँ और साथ में इसको कंप्यूटर में भी काम में ले सकता हूँ। दोस्तों ये मेरे पास एक OTG सपोर्टेड सिस्टम है। ये आप मार्केट से 30 रुपीज़ या 40 या 50 में ख़रीद सकते हैं।
इसके अंदर आप ये माउस के साथ जो ये सिस्टम आया है इसको आप OTG सपोर्टेड में इस तरह से कनेक्ट कर दीजिए। और देखिए ये इस तरह से कनेक्ट हो गई है और आप इसको अब अपने मोबाइल में लगाना है। तो दोस्तों अब इसको मोबाइल में लगाना है। दोस्तों मेरे पास एक ही फ़ोन होने की वजह से मैं इसको कनेक्ट का सिस्टम नहीं दिखा पा रहा हूँ। दोस्तों ये आपके चार्जर की जैसी ही एक पिन है जो लगभग सभी टच स्क्रीन फ़ोन में लग सकती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब तक ये मोबाइल में या फिर माउस में ये पिन नहीं लगती है तब तक ये माउस काम भी नहीं करेगा। और मैं बता दूं कि इसको अब हम कनेक्ट करते हैं मोबाइल के अंदर। दोस्तों इसका विशेष तौर पर ध्यान रखिए क्योंकि हो सकता है ये टूटने का डर हो, तो थोड़ा सावधानी से लगाएं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको लगा दिया है और यहाँ से मैं इसका बटन ऑन कर देता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने बटन ऑन कर दिया है, यहाँ पर रेड कलर की लाइट जल गई है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर आप माउस का निशान देख सकते हैं, मोबाइल पर माउस का निशान आ गया है। मतलब कि टोटल मिलाकर मेरे सामने ये पूरा कंट्रोल मेरे हाथ में आ गया है माउस के जरिए। दोस्तों आप जिधर लेके जाओगे माउस को वो उधर ही जाएगा। अब देखिए मैं आपको फ्रंट कैमरा ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ये फ्रंट कैमरा ऑन हो चुका है और ये दोबारा मैंने बैक कैमरा ऑन कर दिया है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं वीडियो फ़ोटो खींचना तो यहाँ पर आप बटन दबाइए और ये देखिए फ़ोटो खींचने वाले फंक्शन पर ऑन हो गया है। और यहाँ से आप माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक करने पर आपकी फ़ोटो भी शूट हो जाएगी। दोस्तों लेफ्ट बटन को दबाते ये देखिए फ़ोटो शूट हो गई। फिर दोबारा दबाइए, देखिए दोस्तों ये दोबारा शूट हो गई है। दोस्तों इसमें एक ये देखिए दोस्तों दोबारा फ़ोटो खींच चुकी है। दोस्तों यदि आप इसमें राइट बटन क्लिक करोगे तो दोस्तों हम बैक में चल जाएंगे। मतलब कि माउस में जो राइट बटन आता है वो बैक के लिए आता है और लेफ़्ट वाला बटन आता है वो ओके करने के लिए, किसी सिस्टम को चलाने के लिए आता है। दोस्तों ये सिस्टम केवल मोबाइल में काम करेगा और बाकी कंप्यूटर में ये लेफ़्ट और राइट बटन वाला सिस्टम कंप्यूटर में अलग से काम करता है। दोस्तों टोटल मिलाकर ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है जो आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं और आप अच्छे से यूज में ले सकते हैं, या फिर कंप्यूटर में लगाइए या फिर मोबाइल में लगाइए। तो मैंने इसमें माउस कनेक्ट कर दिया है और आप ये माउस है जो कितनी दूरी तक फ़ोटो ले सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों मैं जा रहा हूँ, देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने इससे 4 या 5 फ़ोटो लगातार खींच दिया और वो भी काफ़ी दूरी पर जाकर। तो इसी माउस को मैं कंप्यूटर में कनेक्ट करने का सिस्टम बता रहा हूँ। दोस्तों ये देखिए मेरे पास ये मोबाइल का OTG मैंने हटाया और मैंने कंप्यूटर की USB, ये देखिए ये पहला तार मैंने कीबोर्ड का जोड़ रखा है और मैंने यहाँ पर इसको मैंने ये लगा दिया और देखिए दोस्तों ये लग चुका है। और एक बटन को दबाओगे तो ये ऑन हो जाएगा। ये देखिए ये ऑन हो चुका है और यहाँ पर आप चलाओगे तो देख सकते हैं माउस चलना स्टार्ट हो गया है। दोस्तों कंप्यूटर हो चाहे से मोबाइल हो, इसको अलग से इंस्टॉल करने की ऐप इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये डायरेक्ट लगाते ही अपने आप ही इंस्टॉल हो जाता है और अपने आप ही चालू हो जाता है। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आई तो आपको पता है ना आपको क्या करना है, आपको लाइक मारना है, कमेंट देना है
और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। मेरी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के पास में एक बेल आइकन का बटन दे रखा है, उसको प्लीज जरूर दबा दीजिए, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। थैंक यू।